तकरीबन 450 साल था। उनके पचास ने अपने बाप दादा का मजहब तरक् करके के इस्लाम कबूल किया था लेकिन उनकी वफात के बाद आपके खानदान का शराजा बिखर गया इसी खानदान का एक फर्द नसीर खान अपने बच्चों समेत घर बार छोड़ दरियाए चनाब के किनारे आबाद हो गया और एक नई बस्ती नसीराबाद के नाम से कायम की अभी मुश्किल ही से इस खानदान ने अपने हालात बेहतर किए थे कि बस्ती को सैलाब ने आ लिया और ये खानदान एक दफ़ा फिर जवाल पजीर हो गया इस खानदान पर जवाल का सिलसिला जारी था कि इसी खानदान में 1828 में एक बच्चे ने जन्म लिया जिसका नाम करमिली रखा गया आज हम उसी शहसियत मौलाना करम अलाई के बारे में बात करेंगे बोल वजीराबाद के साथ मैं हूं यूनस अकरम और आप देख रहे हैं बोल वजीराबाद की सीरियल वजीराबाद की शहसियात का पहला प्रोग्राम मौलाना करम इलाही एक मजहबी शसियत थे आपने मजहबी माहौल में तरबियत पाई आप अरबी और फारसी पर अबूर हासिल रखते थे आपने बचपन से लेकर जवानी तक अपने खानदान को अरूजो जवाल में देखा आखिरकार तंग आकर आप अपने अहलो आयाल और मुलाज़मीन समेत दरिया चिनाव के किनारे से उठे वजीराबाद के नवाब में एक अराजी खरीदी इब्तदा में इस जगह पर अपना घर और अपने मुलाजमीन के लिए चंद क्वार्टर बनाए और आपके नाम की नस्बत से इस इलाके को करमाबाद कहा जाने लगा आप अरबी और फारसी के मतबर आलम थे आपके इलाके में लोग दूर दूर से हसूल इलम के लिए तशरीफ लाते आप अपने इलाके की एक मरूफ मजहबी शख्सियत बन चुके थे 11 जनवरी 1850 को आपके यहाँ एक बेटा पैदा हुआ आपने जिसका नाम सराजुद्दीन रखा आपने अपने बेटे को इब्तदाई तालीम अरबी और फारसी अपने घर में दी मगर आपकी ख्वाहिश हाँ थी कि आपका बेटा अंग्रेज़ी तालीम भी हासिल करे गोया आपने एक बंगाली मम्म से अपने बेटे को अंग्रेजी तालीम देने की गुजारिश की बंगाली मम ने इस शर्त पर आपके बेटे को अंग्रेजी तालीम देने की हामी भरी कि आप उस मम को अंग्रेजी तालीम के बदले में अरबी और फारसी सिखाएंगे जब आपके बेटे ने अंग्रेजी तालीम मुकम्मल की तो आपने अपने बेटे को पाँच सौ रुपये नगद इनाम के तौर पर दिए और अपने बेटे को मजीद तालीम हासिल करने के लिए गुजरावाला भेज दिया जहाँ पर तालीम हासिल करने के बाद आपके बेटे ने डाक में पोस्ट मास्टर की हैसियत से जॉब शुरू कर दी आपके बेटे सराजुद्दीन ने किसानों की आवाज़ उठाने के लिए कर्माबाद में हफ्त रोज़ा अखबार जिम्मेदार का आगाज किया और आप जिसकी मकबूलियत की वजह से आप मौलवी सराजुद्दीन के नाम से पहचाने जाने लगे आपने वज़... आपने कर्माबाद में एक खूबसूरत मस्जिद की तमीर भी करवाई जो आज भी अपने ऊंचे-ऊंचे मीनारों की वजह से इस इलाके में जानी जाती है आपके यहाँ 18 जनवरी अठारह को एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम आपने खुदा दाद रखा लेकिन इसे बाद में तब्दील करके जफर अली रख दिया गया जिसे आज दुनिया बा सहाफत मौलाना जफर अली हाँ के नाम से जानती है बा सहाफत मौलाना जफर अली हाँ को हर हाँ आम जानता लेकिन उनके दादा मौलाना करम इलाही को बहुत कम लोग जानते हैं मौलाना करम अठारह सौ में वफ़ात पा गए इन वाह राउन और आपकी कबर मौलाना जफ़र अली हाँ के मज़ार के अकब में आपको दिखाई दे रही होगी और सितम जरीफ़ी का आलम तो ये है कि चंद साल पहले जब हमारी टीम ने मौलाना की कबर को ढूंढने की कोशिश की तो जिस तरह आप ये देख सकते हैं ये रोड के ऊपर ये बैनर लगा हुआ है जिस पर लिखा हुआ है आहरी का मौलाना इलाही जब इसको हम देखते हुए इस रोड पे चलने की कोशिश की हमने अब ये रोड जो देख रहे हैं ना ये रोड अब काफी चेंज है तो उस वक्त ये रोड भी इस तरह नहीं था बना हुआ तो यहाँ से जब हम आगे गए कि पे हमें कुछ भी दिखाई नहीं दिया और वहां पर उस वक्त शलजम के खेत लगे हुए थे तो वहां पर हमने एक मुकामी किसान से पूछा कि भाई यहाँ पर मौलाना करम इलाही साहब की कब्र है उसने कहा आप वो दूर से देख रहे हैं जाड़ियाँ आपको उन जाड़ियों के अंदर ये कब्रें मिलेंगी हम उन खेतों से होते हुए जब जाड़ियों के पास पहुँचे तो उस वक़्त उनकी कब्रों का आलम कुछ यूं था कि जैसा कि आप ये पीछे तस्वीर में देख रहे हैं तो वहां पर जब हमने सफाई की तो झाड़ियों के नीचे से तीन कब्रें दरियाफ्त हुई जिनमें से एक कब्र उनके बेटे मौलवी सराजुद्दीन बानिय हफ्त रोजा जिम्मेदार की थी मौलाना करम मरहूम अपने पोते मौलाना जफर अली हां की नस्बत एक गुमनाम शख्सियत थे मगर वज़ीराबाद की तारीख में आपने गहरे नकुश मुरतब किए आज आपने वज़ीराबाद की गुमनाम शख्सियत मौलाना करम इलाई के बारे में जाना अगर आपने अभी तक हमारा चैनल बोल वज़ीराबाद सब्सक्राइब नहीं किया तो यहाँ क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आपको आसानी मिल सके